सोचो, हम कितनी आसानी से कपड़े को मशीन में डाल देते हैं एंड विद इन एन आवर कपड़े धुल भी जाते हैं। बट पहले लाइफ इतनी आसान नहीं थी। टुडेज इन्वेंशन स्टोरी इज अबाउट वॉशिंग मशीन। वेलकम टू माई सीरीज 100 इन्वेंशन स्टोरी। 1858 में अमेरिकन इन्वेंटर हैमिल्टन स्मिथ ने पहली वॉशिंग मशीन का पेटेंट लिया। एक हैंड ऑपरेटेड डिवाइस जो वाटर और रोटेशन से कपड़े वॉश करती है। 1908 में आई पहली इलेक्ट्रिक वॉशिंग मशीन थॉर, और यहीं से रियल कन्वीनियंस शुरू हुई। ओवर टाइम मशीन स्मार्टर होती गई। ऑटोमेटिक वॉश, स्पिन, रिंस और ह्यूमन एफर्ट सिग्निफिकेंटली रिड्यूस होती गई। आज वॉशिंग मशीन सिर्फ एक मशीन नहीं है, इट्स अ कंफर्ट टूल, टाइम सेवर एंड अ डेली नेसेसिटी फॉर मिलियंस। जो इन्वेंशन हाथ के दर्द और मेहनत कम करने के लिए बनी, आज वो मॉडर्न लाइफ के लिए बेसिक सपोर्ट सिस्टम बन चुकी है। वॉशिंग मशीन इज नॉट अ लग्जरी, ये रिलीफ है। स्पिलिंग द फैक्ट, फॉलो फॉर मोर।